हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो फ्री की चैनल को और बजाए इस घंटी को, जिससे आप हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। तो हेलो एंड वेलकम बैक आप सभी लोगों का फिर से एक बार आपके अपने चैनल में जिसका नाम है टेक्नो फ्री की, और आप सभी लोगों का फिर से एक बार स्वागत है सोनी वेगास के नए ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम फ्री साउंड्स डाउनलोड करके वो कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो आपने अगर यूट्यूब पर देखा होगा कि ये साउंड डाउनलोड कर लो अपने वीडियोज़ में यूज़ करो, तो आपको कई बार ये क्वेश्चन आता होगा कि ये कैसे डाउनलोड करें और इसे कैसे यूज़ करें। कई लोगों को ये पता है कि कैसे डाउनलोड करना है और इसे कैसे यूज़ करना है, लेकिन कई लोगों को पता भी नहीं है मतलब लेकिन ऐसे भी लोग हैं जिनको ये पता नहीं है, तो उनके लिए ये ट्यूटोरियल है। और इससे पहले अगर मेरा वो साउंड का वीडियो अगर आपने देखा नहीं होगा तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वो वीडियो आप पहले देखिए और उसके बाद ये वीडियो देखिए। तो चलते बिना किसी देरी के साथ लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, सबसे पहले मैं एक ऐप का नाम बताता हूँ जिससे आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। तो सबसे पहले आप एक वीडमेट की ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये देखिए मेरे पास है वीडमेट, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से भी नाम टाइप करके भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी आसान है और सिंपल सी ऐप है। तो अब मैं डाउनलोड कैसे करना है वो बताता हूँ। इस ऐप से कोई भी वीडियो, कोई भी MP3 फाइल या फिर कोई भी हो वो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं एक आपको दिखाता हूँ कुछ तो डाउनलोड करके। तो यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ। इसके बाद ये देखिए सर्च करूँगा मैं, और ये देखिए यहाँ पर मैं छोटी सी फाइल यहाँ पर डाउनलोड कर लूँगा। ये देखिए यहाँ पर है साउंड इफेक्ट पैक। तो यहाँ पर जैसे ऐसे लिंक आएगी, आप मेरे ही वीडियो को देखकर इसे अप्लाई करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, काफ़ी आसान है। आपको जाना है शेयर में, शेयर पर आपको क्लिक कर देना है। शेयर पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऐसे पॉपअप खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर कई सारे यहाँ पर ऑप्शन दिखेंगे आपको। तो आपको जाना है, यहाँ पर देखिए ये वीडमेट का ये जो सिंबल है यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर इस आइकॉन पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे क्लिक करोगे तो ये थोड़ा सा सर्च होगा। ओके, ये सर्च हो रहा है। कई बार डाउनलोड नहीं होता तो आपको ऐप में जाना है और इसकी थोड़ी सी जो कैच है वो क्लियर कर देनी, ठीक है। यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर देखिए शेयर पर यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए। MP3, M4A, 720, 360, 240, 144, 480 पिक्सल। तो यहाँ पर आपको MP3 फाइल डाउनलोड करें तो यहाँ पर देखिए MP3, और यहाँ पर आप डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिएगा। डाउनलोड पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर बैकग्राउंड में ये डाउनलोड चालू हो जाएगा और कुछ ही सेकंड में ही ये डाउनलोड हो जाएगा। जैसे आपकी नेट की स्पीड है उस हिसाब से डाउनलोड होगा। और कन्वर्टिंग पैक भी आप अपने आप ही डाउनलोड हो जाएगा। ये आपसे पहली बार पूछेगा कि ये कन्वर्टिंग MP3 डाउनलोड ऐसा कुछ एप्लीकेशन होता है, वो भी डाउनलोड कर लीजिएगा। सिर्फ 3 MB का होता है शायद, तो इसी में होता है, विडमेट में आ जाता है। तो वहाँ से आप डाउनलोड करके आ जाएगा। ये देखिए डाउनलोड डन हो चुका है। यहाँ पर मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं प्ले करके दिखाऊँगा। ये देखिए गाइस, काफ़ी सिंपल सा है। देखिए ऐसे आप कर सकते हैं, काफ़ी आसान है। और अब मैं दिखाता हूँ इसे सोनी वेगास में कैसे तैयार करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जाना है सोनी वेगास के सॉफ्टवेयर में, ठीक है। तो काफ़ी आसान है, आप डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लीजिएगा। तो यहाँ पर ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद हम वो जो MP3 फाइल हमें डाउनलोड की है वो मोबाइल में ही डाउनलोड की है, तो आप USB से आपके कंप्यूटर के अंदर ले लीजिएगा, या फिर आप पेन ड्राइव से भी ले सकते हैं। आप कई तरीके से ले सकते हैं, अपने कंप्यूटर में इंपोर्ट कर सकते हैं। तो पहले आप उस फाइल को आप इंपोर्ट कर लीजिएगा, देन वही फाइल आपको यहाँ पर सोनी वेगास में इंपोर्ट करके उसे एडिट करना है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए मैं इसे कट कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं वही फाइल यहाँ पर इंपोर्ट कर लूँगा। तो जहाँ पर भी आपकी जो फाइल लोकेशन हो वहाँ पर आप उसे इंपोर्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए साउंड इफेक्ट MP3, यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं इसे इंपोर्ट कर लूँगा क्लिक करके, ओके। ये देखिए ये पूरी जो इंपोर्ट हो गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेव फॉर्म्स, ये सारे साउंड इफेक्ट्स है। तो यहाँ पर आप कंप्यूटर आपके जो माउस के स्क्रोल बटन से इसकी साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे आपको
एडिट करने में दिक्कत ना हो। यहाँ पर पहले ये जो ब्लैंक साइड है इसे हम डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए स्क्रॉल बटन से हम साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए जो गैप होता है वो साउंड मतलब अलग अलग साउंड है उसके बीच का गैप है। यहाँ पर आप स्क्रॉल बटन से काफ़ी आसानी से इसे एडिट कर सकते। तो ये जो साउंड है यहाँ पर आप कंट्रोल एच से या फिर एस से भी, कीबोर्ड के एस दबाने से भी इसे एडिट कर सकते हैं। तो इसे पहले तो सबसे पहले मैं एक फ़ाइल लेता और उस फाइल में कैसे मैंने ये साउंड अप्लाई किया वो बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास है एक स्टॉक फुटेज, वहाँ से मैं इसे कैसे अप्लाई करना है आप मतलब आपकी जो जैसे भी आपकी इमेजिनेशन हो वैसे ही आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जिस सिर्फ डेमो के लिए दिखा रहा हूँ, आप अपनी इमेजिनेशन लगाकर आप अच्छे से एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसके फेस पर एक साउंड देने वाला हूँ, यहाँ पर देखिए, ठीक है। तो यहाँ क्लिक पर जाऊँगा और क्लिक कर मैं राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करके यहाँ पर मैं जाऊँगा वेलोसिटी में, और वेलोसिटी पर जैसे क्लिक किए मैं तो यहाँ पर एक ग्रीन लाइन आ गई। ग्रीन लाइन के फर्स्ट सेक्शन में मतलब स्टार्टिंग पॉइंट पर मैं क्लिक करूँगा राइट क्लिक। तो यहाँ पर देखिए ये पॉपअप खुल जाएगा, जिसके बाद यहाँ पर मैं सेट टू 0 वेलोसिटी कर दूँगा, जिसके बाद ये जो फुटेज है ये स्टॉप हो जाएगी। मतलब ये क्या, इसके बाद हम वीडियो इफेक्ट्स में जाएंगे। वीडियो इफेक्ट्स में हम ब्लैक एंड वाइट में जाएंगे और ब्लैक एंड वाइट का डिफ़ॉल्ट यहाँ पर मैं अप्लाई कर दूँगा, यहाँ पर ऐसे ड्रैग करके। तो ये देखिए पूरा ब्लैक एंड वाइट हो गया है। उसके बाद ये कट कर दूँगा और उसके बाद मैं क्रॉप में जाने वाला हूँ। ये देखिए क्रॉप में, और यहाँ पर आप की लॉक करके रखिएगा। इसके बाद ये थोड़ा सा मैं कम कर देता हूँ स्क्रॉल बटन से, और उसके थोड़ा सा मैं जूम आउट करूँगा। अभी देखिए जूम आउट कर दिया मैंने। इसके बाद ये कट कर देता हूँ कि इसके बाद ये थोड़ा सा मैं आगे लेके जाता हूँ क्योंकि जूम थोड़ा सा धीरे धीरे हो, ठीक है। इसके बाद मैं इसे प्ले करके दिखाऊंगी। फुल रेडी हो चुकी है ये क्लिप। अरे यार देखिए नॉर्मल क्लिप। इसके बाद मैंने साउंड इफेक्ट दिया, वो आप यहाँ पर दिखेगा और कितना इफेक्टिव दिखेगा देखिए। कि सारे इमोशंस यहाँ से बदल जाएंगे आपके सिर्फ छोटे से साउंड इफेक्ट से। आप कितने बड़े बड़े आप इफेक्ट दे सकते हो और अलग अलग आपके जो इमोशंस है यहाँ पर आप बता सकते हो। यहाँ पर मैंने इल्यूमिनाटी का इफेक्ट दिया है, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन इल्यूमिनाटी का इफेक्ट मैंने थोड़ी एकदम शॉर्ट तरीके से आपको समझाया कि कैसे दे सकते हैं। देखिए काफ़ी आसान है। इसे मैं फिर से प्ले करके दिखाऊंगा आपको। सो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। मैं आपसे मिलूंगा अगली बार अगले ने किसी टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए